We are here for rafting, river rafting at Rishikesh. Hello everyone, welcome to my channel Amit's Traveler. And once again, we all explorers are ready for a new adventure. And this time we are going to Rishikesh. यूही चला चल रही, यूही चला चल रही, कितनी हसीन है ये दुनिया। फूल सारे झमेले, देख फूलों के मेले, बड़ी रंगीन है ये दुनिया। We are here for rafting, river rafting at Rishikesh. সবাই বাদরামো করছে, ঠিক আছে? এই জঞ্জালটা মারছে সবাইকে এই ডান্ডাটা দিয়ে, ঠিক আছে? হ্যাঁ, ডান্ডা নিয়ে পথ দেখাতে দেখাতে। ঠিক আছে? Now we are going for rafting. এই যে আমাদের খচ্চরটা ছেলে, এই লাল জামা, খচ্চর। ভাই এটা ডিপি ফটো। This place. আমরা ডুবে গেলে আমাদের বাঁচাবে হচ্ছে টুডু, ফিটনেস ট্রেনার, যে জলকে চিবিয়ে খায়। And after completing all the formalities, instruction and with proper safety measures, we all are set for our new adventure. How the Josh? Hi sir. How the Josh? Hi sir. How the Josh? Hi sir. बहुत बढ़िया। फर्स्ट रैपिड आ रहा है जिसका नाम है क्लब हाउस। चलाइए गाइस फॉरवर्ड। 3 टाइम बोलेंगे गंगे मैया की की चलाइए गाइस फॉरवर्ड। बॉडी फॉरवर्ड करो। शामें मलंग सी, रातें सुरंग सी, बारी उड़ान पे ही न जाने क्यों इलाही मेरा जी आए आए, इलाही मेरा जी आए आए। दिल पे सवाल है, जीना फिलहाल है, खाना बदोशियों पे ही जाने क्यों इलाही मेरा जी आए आए, इलाही मेरा जी आए आए। न कहीं है जमीन न कहीं आसमां, सरसराती हुई टहनियां पत्तियां कह रही है कि बस एक तुम हो यहां। सिर्फ मैं हूं, मेरी सांसें हैं और मेरी धड़कनें, ऐसी गहराइयां, ऐसी तन्हाइयां, और मैं, सिर्फ मैं। अपने होने पे मुझको यकीन आ गया।